अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरे पास है पोको X3 प्रो। पोको X3 प्रो में आप जानते हैं जो डेड प्रॉब्लम है वो काफ़ी ज़्यादा फेस करने को मिलती है, क्योंकि यहाँ पे जो मदरबोर्ड का इशू है वो काफ़ी ज़्यादा को लोगों को यहाँ पे देखने को मिलता है। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप अपने पोको X3 प्रो को जो कि डेड हो चुका है और नहीं हो रहा, उसको आपने कैसे फिक्स करना है। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपने अपने मोबाइल को फ्लैश रिपेयर कुछ भी नहीं करना, ना इसको ओपन करना है। कुछ बटन्स के कॉम्बिनेशन मैं बताने वाला हूं जिनकी मदद से आप अपने मोबाइल को यहाँ पे ऑन कर सकते हैं। बटन के कॉम्बिनेशन से ही हम जो यहाँ पे मदरबोर्ड है उसका जो पावर आईसी है उसको यहाँ पे हम शॉर्ट करने वाले हैं, जिससे हमारा जो मोबाइल है इंशाल्लाह ऑन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को आपने शुरू से लेकर एंड तक लाजमी देखना है। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं इस तरह की यूजफुल वीडियोस लाता रहता हूं। तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं, बात कर लेते हैं किस तरह से आपने अपने पोको X3 प्रो को यहाँ पे फिक्स करना है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपने यहाँ पे पावर बटन को 10 से 15 सेकंड पावर का बटन यहाँ पे रिलीज नहीं करना है, इसको छोड़ना नहीं है। आपने कम से कम आपने 10 से 15 सेकंड्स के लिए इसको प्रेस किए रखना है। और उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो हमारा नेक्स्ट बटन का कॉम्बिनेशन होगा। तो पावर बटन के बाद अब हम जो नेक्स्ट बटन दबाने वाले हैं फ्रेंड्स, वो है यहाँ पे वॉल्यूम अप का बटन। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपने वॉल्यूम अप के बटन को भी यहाँ पे 10 से 15 सेकंड्स के लिए जो यहाँ पे प्रेस किए रखना है। इससे क्या होगा, जो हमारा मदरबोर्ड है मोबाइल का उसमें हमारा जो यहाँ पे शॉर्ट सर्किट होगा, जिससे हमारा जो मोबाइल है उसमें पावर जाएगी आईसी में, जिससे हमारा मोबाइल जो है वो ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा जो मोबाइल है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं अभी तक भी ऑन नहीं हो रहा। तो नेक्स्ट स्टेप जो है हमारा वो वॉल्यूम डाउन का बटन है। वॉल्यूम डाउन के बटन पे भी हम यहाँ पे 10 से 15 सेकंड्स के लिए इसको प्रेस किए रखेंगे। और यहाँ पे आपने बस ये ध्यान में रखना है, कम से कम आपने 10 से 15 सेकंड के लिए इसको प्रेस किए रखना है। तो फ्रेंड्स, अब आपने क्या करना है, वॉल्यूम अप और पावर का बटन को यहाँ पे 10-15 सेकंड के लिए यहाँ पे आपने प्रेस किए रखना है और यहाँ पे आपने इसको होल्ड किए रखना है। तो अब हम इस स्टेप को भी कंप्लीट कर लेते हैं। और फ्रेंड्स, अब आपने वॉल्यूम डाउन को यहाँ पे छोड़ देना है और वॉल्यूम अप पावर का बटन आपने कुछ सेकंड्स के लिए प्रेस किए रखना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो आपका मोबाइल है यहाँ पे लोगोस का शो हो जाएगा। तो लेकिन ये हमारा मोबाइल जो है अभी ये रिकवरी मोड में चला जाएगा। रिकवरी मोड में आपने करना क्या है, वाइप डाटा पे आके इसको यहाँ पे फॉर्मेट कर लेना है। यहाँ पे आपका जितना भी डाटा है वो मैं पहले बता दूँ, आपको सारा यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। अगर आप डिलीट नहीं करेंगे तो ये आपका मोबाइल जो है नेक्स्ट जो है यहाँ पे ऑन नहीं होगा। तो यहाँ पे आपको जो डाटा है वो यहाँ पे डिलीट करना पड़ेगा। उसके बाद फ्रेंड्स, आपने यहाँ पे अपने वॉल्यूम डाउन और पावर का बटन जो है यहाँ पे प्रेस करना है। और इससे हमारा जो मोबाइल है वो यहाँ पे फास्ट मोड में यहाँ पे बूट करेगा। और उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो हमारा इंशाल्लाह उससे हमारा मोबाइल ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा जो फास्ट मोड है वो आ चुका है। अब आपने सिंपली अपने पावर बटन को यहाँ पे प्रेस किए रखना है और यहाँ पे आप देखेंगे जो हमारा मोबाइल है वो यहाँ पे जो हमारा मोबाइल है वो यहाँ पे रीबूट होगा। लेकिन अब आपका मोबाइल जो है ये लास्ट टाइम जो है रिकवरी मोड में यहाँ पे बूट करेगा। और यहाँ पे आपने करना क्या है, आपने दोबारा अपने मोबाइल को यहाँ पे वाइप डाटा करना है। और यहाँ पे हम इसको डाटा इसका वाइप कर लेते हैं, उसके बाद इसको कंफर्म कर लेते हैं। तो और अब आपने सिंपल यहाँ पे अपने मोबाइल को रिबूट सिस्टम कर देना है। अब आप देखेंगे जो आपका मोबाइल है वो यहाँ पे बूट हो जाएगा। तो फ्रेंड, इस तरह से आप बटन्स के कॉम्बिनेशन से अपने मोबाइल को यहाँ पे जो पावर आईसी है उसको यहाँ पे आप सर्किट को यहाँ पे बूट कर सकते हैं, और जिससे आपका जो पावर का इशू है अपने मोबाइल में वो सॉल्व हो जाएगा। तो फ्रेंड, आज की वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।